तो वेलकम टू माय चैनल क्रिएटिव हार्डवेयर साइंटिस्ट। और फिर से एक बोर्ड आया है जो वीडियो अभी अपलोड हो रहा है आसूस का 81 का, तो वो सक्सेसफुली रिपेयर हो चुके हैं और वो आप जरूर देख लीजिएगा। और ये वीडियो अभी बनाने जा रहा हूँ, रिपेयर होगा कि नहीं होगा मेरे को नहीं मालूम। तो ये मैं SMPS का पावर सप्लाई लगा दिया और ये HP का बोर्ड है, आप देख सकते हैं। और इसका मॉडल नंबर, किसी ने इसमें सर्विस किए थे तो ये थिनर से ये देखिए हटा दिया। तो काम करते वक्त मेरे को अगर मॉडल नंबर दिखाई दिया तो मैं आपको जरूर दिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए इसमें क्या प्रॉब्लम है देख लेते हैं। ये पावर में लगा दिया और VGA केबल भी लगा दिया। डीबग कार्ड लगाना होगा और इसे फिर से चालू करना होगा। चालू कर दिया। ये सब LED जल रहा था, FF रीसेट भी चल रहा है। तो गाइस ये बोर्ड चल रहा है, डिस्प्ले भी है, लेकिन ये कभी कभी बंद हो जाता है। ये देखिए डिस्प्ले आया है, ठीक है। और ये कभी कभी बंद हो जाता है। तो इसका कारण जानने के लिए मेरे को थोड़ी देर चालू करके रखना होगा, तकरीबन 5-6 मिनट, और मेरे को दिखाई देगा कि ये बंद हो रहा है। और क्यों बंद हो रहा है ये मेरे को ढूंढना होगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को पॉज कर देते हैं और थोड़ा सा वेट करके देख लेते हैं। तो गाइस ये फिर से रिस्टार्ट हुआ है, फिर से रिस्टार्ट। देखिए ब्लर को थोड़ा सा कम कर देता हूँ ताकि आपको दिखाई दे। देखिए फिर से चल रहा है, डिस्प्ले भी आया है, ठीक है। मैं दिखाता हूँ, ठीक है। लेकिन थोड़ी सी चलने के बाद ये रिस्टार्ट हो रहा है। कभी कभी चल रहा है, चलने की कोशिश कर रहे हैं और फिर से वो बंद हो रहा है। आपने एक बार देखा, और थोड़ा सा मेरे को वेट करना पड़ेगा। मतलब जो पार्ट्स अभी गर्म होगा उसे हम लोग चेंज करेंगे, मतलब उसे नहीं, वो उसकी कारण चेक करेंगे, उसके बाद जो खराब है उसे चेंज करेंगे, ठीक है। तो मतलब ये जो है ये बहुत टाइम लगता है, मतलब लॉन्ग प्रोसेस है। तो इसके लिए वेट करना पड़ता है कि एक्चुअली में बोर्ड में, देखिए जो बोर्ड डेड है या फिर नो डिस्प्ले है तो वो तो बराबर सही है, ठीक है, उसे आप रिपेयर कर सकते हैं। पर जो बोर्ड चल रहा है लेकिन थोड़ी देर चलने के बाद ये बंद हो रहा है, तो इसमें क्या दिक्कत है वो पहले आपको जानना होगा, और जानने के लिए आपको चालू करके रखना होगा। तो ये है मुद्दे की बात। तो गाइज थोड़ा सा वेट करेंगे हम, और आप भी कीजिए। देखिए बंद, ऑटोमेटिकली बंद हो रहा है। ये देखिए डिस्प्ले भी अब आया है। बंद। फिर से चालू, और ये फिर से डिस्प्ले आया है, ठीक है। तो गाइस एक इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ये उंगली यहाँ पर टच कर रहा हूँ, देखिए बंद, ठीक है। ये मैजिक है और उसकी वजह से ये ऐसा हो रहा है, देखिए। और ये 2-3 बार ऐसा करेगा और फिर से इसमें डिस्प्ले आएगा। देखिए 2 बार हुआ है,
ठीक है, तो वेट कीजिए, दिखाई देगा। अब डिस्प्ले शायद आएगा यहाँ पे, क्योंकि ये फिक्स हुआ है। डिस्प्ले भी आया है। अब देखिए, तो गाइस इसमें क्या है मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए यहाँ पे, सॉरी गाइज, मैं जूम कर लेता हूँ ताकि आपको दिखाई दे। देखिए जो मैं दिखा रहा था, यहाँ पे टच करने से ये, हल्का सा टच करने से ये बंद हो रहा था, कभी कभी ऑटोमेटिकली बंद हो रहा था, और ये बहुत गर्म हो रहा है। ठीक है, देखिए, तो इस आईसी का नंबर नेट में सर्च करेंगे हम लोग, इस आईसी का नंबर, और इसका कॉन्फ़िगरेशन पता करेंगे। ठीक है, तो नंबर मेरे को दिख नहीं रहा है, देखना पड़ेगा वरना रिपेयर नहीं होगा। और गाइस इतना फोन आता है कि मैं देखिए फ्लाइट मोड में रखा हूँ। तो देखिए मैं अगर काम नहीं कर पाऊँ तो आप लोगों को वीडियो नहीं मिलेगा ना, तो इसलिए मैं फ्लाइट मोड में रखा हूँ, क्योंकि बहुत फोन आते मैं तंग हो चुका हूँ। तो गाइज ये जो आईसी है, इसका डाटा शीट मेरे को नहीं मिल रहा है, तो इसका आजू बाजू में जो एसएमडी है इसको चेक करेंगे। ठीक है, मतलब उसका डाटा शीट तो मिलेगा। तो एक है 1AM, यहाँ पे ये है 1AM, ये वाला जो एसएमडी है ये दिख रहा है आपको। तो 1AM चेक करेंगे। देखिए 1A, तो यहाँ पे ये TVS डार्ट बोल रहा है, गलत दिखा रहा है, तो कुछ गलत हुआ है। और यहाँ पे 702 उसके बाजू में है, तो पहले इसे और एक बार ढूंढेंगे। वन पहले होगा, मैं गलती से ये पहले दे दिया, 1A। तो ये देखिए 1AM मिला है मेरे को अभी, 1AM6 नहीं है, तो 1AM ही ढूंढेंगे। 1AM का 3 मेनू है, NPN ट्रांजिस्टर दिखाई दे रहा है। अब सही मिला है, देखिए मैं गलती से भूल कर दिया था, तो देखिए, इसका पहला नंबर पिन है, देखिए B मतलब बेस, दूसरा नंबर पिन है E मतलब एमीटर, और ये ऊपर वाला जो पिन है C मतलब कलेक्टर। तो ये है, ठीक है। और इसमें कलेक्टर और बेस वोल्टेज अब देखिए ध्यान से, कलेक्टर बेस वोल्टेज VCD, B सिंबल 60-40 ये सब लिखा हुआ है।
55 -55 to 150 डिग्री सेल्सियस में ये काम कर सकता है। तो ये डाटा शीट आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। और दूसरा वाला, लास्ट वाला जो देखा 702, मतलब पहले जो ढूंढ रहा था वो तो मिल गया, और उसके बाद है 702। तो 70 पहले ढूंढना होगा, www.smanual.com पे आप ढूंढ सकते हैं। ये देखिए, तो ये देखिए 702, ये पहला वाला एक है, यहाँ पे और भी है 702, ठीक है। देखिए, तो मैं 702 पहला जो है उसे देख लेता हूँ। देखिए 2N7000 इसका एक्चुअल मॉडल नंबर, 2N7002, ठीक है। तो इसका कॉन्फ़िगरेशन एक बार देख लीजिए। जी मतलब गेट, ये ऊपर वाला ड्रेन, ड्रेन मतलब डी मतलब ड्रेन, और ये एस मतलब सोर्स, ठीक है। तो सोर्स में ट्रिगर होने से क्या होगा, ये गेट ड्रेन से मतलब गेट से ड्रेन तक ये क्वांटिटी बन जाएगा, ठीक है। तो ये एक मोस्फेट है, और इसका कॉन्फ़िगरेशन, पहला गेट, दूसरा सोर्स, और ऊपर वाला ड्रेन। तो चलिए उसे चेक करते हैं। ड्रेन, ऊपर वाला ड्रेन है, और पहला नंबर गेट है। तो ये ओम्स आ रहा है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए, शॉर्ट भी नहीं बता रहे। तो चलिए इसे निकाल के देखते हैं। और निकालने से पहले और एक चीज़, ये सेंसिटिव एरिया है, तो इसमें मॉइस्चर वगैरह काफ़ी है थोड़ा सा, तो इसे अच्छे से साफ कर देंगे, ठीक है। और साफ करने के बाद इसे हीट दे देंगे, और ये जो मैं एसएमडी निकाल रहा हूँ उसे निकाल के चेक करेंगे। अगर ख़राब निकला तो उसे चेंज कर देंगे। और अब एसएमडी पार्ट्स में निकाल रहा हूँ, तो हीट को और एयर को थोड़ा सा कम करना होगा। ये मैं निकाल दिया, और अब यहीं पे रखूंगा। और यहीं पे इसे चेक करूंगा। बंद करो, कॉपीराइट आ जाएगा। मल्टीमीटर भी दिख रहा है। तो गाइस ये मोस्फेट ही था। आपको मैं जूम करके बहुत मतलब पास से दिखा रहा हूँ। ये मेरे जो दिखाता है वो गलत नहीं दिखाता है, वो सही दिखाता है, ठीक है।
और वो बढ़िया है हम लोगों के लिए। तो अभी दिखेगा नहीं, इसके ऊपर मैं रख लेता हूँ ताकि आपको और भी अच्छे से दिखाई देगा। और अब देखिए मल्टीमीटर को भी यहाँ पे रख लेता हूँ। देखिए पहले ये 2 पिन को डिस्चार्ज करेंगे और अब देखिए ये ऊपर वाला ड्रेन है और ये जो मैं जहाँ पे लगा रहा हूँ ये इसका सोर्स। तो सोर्स से 480 के आसपास ओम्स दिखा रहा है। तो चलिए अब गेट पे टच करते हैं पॉजिटिव प्रोब को। कर दिया और अब इसे ट्रिगर नहीं हुआ है अभी भी। तो गाइस देखिए ये 4-5 ओम शो कर रहा है और ये मॉसफेट ही है। ठीक है, तो गाइस ये ट्रांजिस्टर है नहीं, मतलब 7002 जो मैं बता रहा था आपको वो, लेकिन पहला वाला जो था वो एनपीएन ट्रांजिस्टर था। तो चलिए ये तो सही है, तो इसे लगा देंगे। ठीक है, देखिए कितना छोटा सा मॉसफेट, दिख नहीं रहा है। देखिए तो ये ट्रांजिस्टर है नहीं, मॉसफेट है, आपको पता है। तो चलिए इसे लगा देते हैं फिर से। एयर प्रेशर को आपको कंट्रोल करना होगा अच्छे से, वरना ये काम नहीं करेगा। और ये मैं लगा दिया। और चारों तरफ अब एक बार हीट दे देंगे। और ये अच्छे से नहीं लगा है, तो इसे एक बार थोड़ा सा सोल्डरिंग करेंगे। और एसएमडी जो कैपेसिटर है इसके आजू बाजू में उसे चेक करेंगे। ठीक है, ये एनपीएन ट्रांजिस्टर को भी आप चेक कर सकते हैं, लेकिन मैं करूंगा बाद में अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो। लेकिन पहले एसएमडी को चेक करेंगे, एसएमडी कैपेसिटर जो है एमएलसी उसे चेक करेंगे।
अब एमएलसी कैपेसिटर जो है यहाँ पे चेक करेंगे। तो इसमें गाइस, इसमें एक एमएलसी कैपेसिटर मिला है मेरे को, जो कि 1 ओम शो कर रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला। ये निकालने के बाद भी अगर इसमें शॉर्ट दिखाता है, तब इसमें ये आईसी का प्रॉब्लम होगा या फिर ये एसएमडी का प्रॉब्लम होगा। और ये एसएमडी में निकाल के देखा कि आपने देखा होगा, ये क्या है, एन चैनल मोस्फेट है और ये एनपीएन ट्रांजिस्टर है राइट साइड वाला। तो ये तो सही है, मोस्फेट को मैं चेक किया, आपके सामने लगाया। और ये कैपेसिटर निकालने के बाद भी अगर शॉर्ट रहता है तो आपका ये ट्रांजिस्टर खराब है या फिर आपका ये आईसी खराब है। ठीक है, और ये छोटा सा पार्ट्स है, तो जब आप निकालोगे यहाँ से तो एआर को अच्छे से कंट्रोल करना होगा। और ये मैं निकाल दिया, शायद आपको दिखाई नहीं देगा तो मैं दिखाता हूँ। देखिए, और आप बोर्ड में चेक करेंगे तो गाइस देखिए ओम्स आ रहा है, कोई शॉर्ट नहीं बता रहे। तो गाइस मेन जो काल्प्रिट था वो एसएमडी कैपेसिटर था, तो दूसरी लैपटॉप के बोर्ड से उसे जुगाड़ कर लेंगे। तो उसी साइज का लगाना होगा वहां पे, तो सेम साइज का यहाँ पे है, तो इसे निकाल के लगाएंगे। और ये निकाल दिया। और लगाते वक्त एयर प्रेशर और आपका जो हीट टेम्परेचर है वो काफी कम करना होगा, ठीक है, वरना वो नहीं लगेगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा पेस्ट डालूंगा, उसमें मेरे को ही फायदा होगा। और ये मैं लगा दिया। देखिए, तो गाइस अब इसे चालू करके देखेंगे। ठीक है, मेरे हिसाब से तो ये ठीक हो जाना चाहिए था, क्योंकि वो कैपेसिटर एसएमडी शॉर्ट था। तो ये मैंने लगाया पावर, डिस्प्ले तो था इसका, लेकिन अब देखना कि डिस्प्ले अभी भी है कि नहीं है।
तो गाइस अब ये चल रहा है, लेकिन पहला प्रॉब्लम जो था पैसा आए थे, क्योंकि यहाँ पे बहुत कुछ पेस्ट वगैरह लगा हुआ है, तो इसे बिल्कुल साफ सुथरा करना होगा, ठीक है, वरना वही प्रॉब्लम आ सकता है, ठीक है, क्योंकि ये सेंसिटिव एरिया है, टच करने से भी ये रिस्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो देखिए डिस्प्ले अभी भी है, ठीक है। तो चलिए इसे बंद करके उसे साफ कर लेते हैं। और गाइज ये ऐसी प्रॉब्लम है, छोटा मोटा प्रॉब्लम होता है और उसे साफ करना अच्छे से होता है, और मतलब क्लीन करके काम करना होता है, ठीक है। और ज्यादा कुछ है तो होता नहीं है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे जो टाइनी मॉस्फेट लगा हुआ होता है ना, वो थोड़ा सा पेस्ट की वजह से भी वो डिस्चार्ज हो जाता है। तो इसी हालत में आपको अच्छे से साफ कर लेना चाहिए, ठीक है। अगर अच्छे से साफ नहीं किया ना तो प्रॉब्लम आपका ही होगा, और कस्टमर तो पैसा नहीं देगा। और अब इसमें थोड़ा सा हीट दे देंगे। एयर का प्रेशर ज्यादा है, हीट कम है। तो गाइज ये अब इसे फिर से चालू करके देखेंगे। तो चलिए इसे एक बार रिस्टार्ट करते हैं। और गाइस अब इसे चालू करके देखेंगे और वीडियो को पॉज करेंगे, 10-15 मिनट इसे चालू करके रखेंगे, देखेंगे कि ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, मतलब वो बंद हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये देखेंगे, ठीक है। तो वीडियो का मैं पॉज करता हूँ। तो गाइस अभी 10-15 मिनट हुआ है, अभी भी एक बार भी बंद नहीं हुआ है, ठीक है। तो गाइस ये मतलब छोटा सा SMD एक कैपेसिटर खराब था, उसे मैं चेंज कर दिया, ये हो गया है। तो गाइस ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो जरूर एक लाइक कीजिएगा। और मैं तो बोला था कि आज बहुत कुछ मिलेगा, और भी बोर्ड है, मतलब वो जो बोला था कि वो बालाजी कंप्यूटर से आया है, तो और भी एक AMD का बोर्ड है, तो उसे भी रिपेयर करूंगा, ठीक है। ये चालू नहीं हो रहा है तो इसे भी रिपेयर करूंगा। तो अगर हो जाता है तो बहुत बढ़िया, बहुत खुशी। तो गाइस देखिए अभी भी चल रहा है, इतनी देर में तो ये बंद होना चाहिए था, लेकिन अभी भी बंद नहीं हुआ है। तो गाइस थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।